हेलो बच्चों, वेलकम चैनल। तो बच्चों आज हम करेंगे एनसीईआरटी इंग्लिश की मैरीगोल्ड की क्लास फोर्थ का चैप्टर 2 है, जिसका नाम है निहाज अलार्म क्लॉक। तो बच्चों आज हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। सबसे पहले करेंगे हम वर्ड मीनिंग। स्नगल का मतलब होता है सोना, और मटर का मतलब होता है धीरे से कहना। स्लीपी हेड होता है नींद में। गेस होता है अनुमान करना या अंदाज़ा लगाना। स्नोर होता है खर्राटे। इमेजिन होता है सोचना। हंग्री होता है भूखा। रिलैक्स होता है आराम करना। अब हम करेंगे रीडिंग इज़ फन। फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डिड नेहा क्लॉक रिंग एवरी मॉर्निंग। नेहा की घड़ी हर सुबह कितनी बजे बजती थी। आंसर है 6 बजे। तो बच्चों बुक में यहाँ पे इसके ऑप्शंस दिए गए हैं, तो आपने जो मैंने यहाँ पे लिख रखा है उस पर आपने टिक मारनी है। सेकंड है, व्हाट डिड द बर्ड्स से। चिड़ियाएँ क्या कहती थी। आंसर है वेक अप, कि उठ जाओ या फिर जागो। थर्ड क्वेश्चन है, बट इज़ द इनसाइड यू दैट मेक्स यू गेट अप एट द सम टाइम। आपके अंदर ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको रोज़ सुबह उठा देती है। आंसर है आवर बॉडी क्लॉक, हमारे शरीर की घड़ी, यानी हमें जो है हमारा शरीर भी उठा देता है जब जैसे कि हमें रोज़ उठने की आदत हो जाती है। फोर्थ क्वेश्चन है, पुट द लेटर्स इन द राइट ऑर्डर, वन हैज़ बीन डन फॉर यू। तो बच्चों यहाँ पे वर्ड दिए गए हैं, ये जो है जंबल वर्ड है, आपने इसको अरेंज करके लिखना है। पहला वर्ड है स्माइल। स्माइल होता है मुस्कान। दूसरा है अलार्म। अलार्म यानी चेतावनी या फिर अलार्म। और o'clock होता है बजे। मॉर्निंग होता है सुबह। और यह है स्नोड। स्नोड यानी खर्राटे। और यह है विंडो। विंडो यानी खिड़की। आगे हम करेंगे लेट्स लिसन एंड टॉक। लिसन टू द साउंड्स अराउंड यू व्हेन यू आर ऑन योर way to school. Discuss with your friends that sound that you read. Listen, list them here. तो यहाँ पे आपने क्या लिखना है कि 2 कॉलम बनाने हैं आपने। जो जब आप स्कूल जाते हैं तो आप कौन सी आवाज़ सुनते हैं, और आपकी जो फ्रेंड है वो कौन सी आवाज़ सुनती है, वो आपने अलग अलग करके लिखना है। तो फिर यहाँ पे दिया गया है कि जो आवाज़ें आप सुनते हैं, जैसे कि साउंड यू हार्ड, आवाज़ तुम सुनते हो। फर्स्ट है ट्रैफिक साउंड्स, ट्रैफिक की आवाज़। पीपल टॉकिंग, लोगों की बातें। रसलिंग ऑफ लीव्स, पत्तियों की सरसराहट। चर्पिंग ऑफ बर्ड्स, चिड़ियों की चहचहाट। द साउंड लाउड साउंड ऑफ स्पीकर्स, लाउड स्पीकर की आवाज़। तो बच्चों ये तो जो तुम सुनते हो रास्ते में, और तुम्हारी फ्रेंड कौन सी सुनती है। जैसे कि हॉर्न ऑफ रिक्शा, रिक्शे की हॉर्न। साउंड ऑफ फुट स्टेप्स, पैरों की आवाज़। साउंड ऑफ विंड, हवा की आवाज़। साउंड ऑफ एनिमल्स, जानवर की आवाज़। और साउंड ऑफ माइक यानी माइक की आवाज़। सेकंड क्वेश्चन है, इफ़ देयर इज़ नो क्लॉक इन द हाउस टू वेक अप यू इन द मॉर्निंग, हाउ विल यू वेक अप। विल यू कंटिन्यू टू स्लीप। और अगर आपके घर में घड़ी नहीं है तो और आप और सोना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे। आप जो है अगर आप कंटिन्यू उठना नहीं चाहते और कंटिन्यू सोना चाहते हैं, तो इसका आंसर है कि इफ़ देयर इज़ नो क्लॉक इन द हाउस टू वेक अप इन द मॉर्निंग, माई मदर या फादर विल बैक मी अप। आई विल नॉट कंटिन्यू टू स्लीप फॉर अ लॉन्ग बिकॉज आई विल हैव टू गेट रेडी फॉर स्कूल। अगर मेरे घर में घड़ी नहीं होगी तो मेरे मम्मी या पापा मुझे उठा लेंगे। मैं लगातार नहीं सो सकती क्योंकि मुझे स्कूल जाना होता है। थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट आर द डिफरेंट वेज ऑफ नोइंग द टाइम ड्यूरिंग द डे। समय को देखने के कौन कौन से तरीके हो सकते हैं दिन में। दिन के समय आप समय को कैसे देख सकते हैं अगर आपके पास घड़ी ना हो। आंसर है, इफ़ द वॉच इज़ नॉट अवेलेबल आई कैन एस्टिमेट द टाइम विद द पोजिशन ऑफ द सन। इन द मॉर्निंग सन इज इन द ईस्ट, एट नून इट इज़ ऑन द हेड एंड इन द इवनिंग इट इज़ ऑन द वेस्ट। तो बच्चों हम क्या अवेलेबल क्या होता है, अगर अपने पास नहीं है, उपस्थित नहीं है। पोजीशन होती है स्थिति। ईस्ट होता है पूर्व और वेस्ट होता है पश्चिम। अगर घड़ी उपलब्ध ना होगी तो मैं अंदाज़ा लगा लूँगी सूरज के स्थान का।
सुबह के समय सूरज पूरब की तरफ होता है और दोपहर के समय सीधा सिर के ऊपर होता है और शाम को पश्चिम में होता है सूरज। इस अंदाजे से हम टाइम का पता लगा लेते हैं। आगे दिया गया है बर्ड बिल्डिंग, जैसे कि मदर माँ होता है, हॉलीडे अवकाश और या छुट्टी, हंगरी भूख होती है, संडे रविवार, और वर्ड्स पक्षी, और क्लॉक घड़ी, अलार्म चेतावनी, हैप्पी खुशी। तो बच्चों ये जो बर्ड बिल्डिंग दिए गए हैं ये बुक में है, ये जंबल वर्ड्स दिए गए हैं, आपने इसको उनमें से इसे फाइंड करके निकालना है। आगे दिया गया है से अलाउड। तो यहाँ पे कुछ वर्ड दिए गए हैं, इसे हम राइमिंग वर्ड भी कहते हैं, जिसकी आवाज़ सेम सेम होती है, जैसे ओट, बोट, कोट। बोट होता है खरीदना और कोट होता है पकड़ना। मटर, चटर, शटर। और टिक टॉक, टेल टोल्ड, टिक टैक, टिप्टिन, ट्रेन टाइम और टेक टॉल। आगे दिया गया है लेट्स राइट, हु सेड दीज वर्ड्स एंड टू हुम। आगे दिया गया यूज़ द हेल्प बॉक्स टू फिल इन द ब्लैंक्स। तो बच्चों नीचे जो सेंटेंस दिए गए हैं उनमें आपने ये यूज़ करना है हेल्प बॉक्स में से वॉज और वर। फर्स्ट है राम वाज ए गुड बॉय, गुड फुटबॉल प्लेयर। तो यहाँ पे क्या यूज हुआ है, वाज। तो बच्चों जहाँ पे सिंगुलर जो बर्ड होता है वहाँ पे जो है बाज का प्रयोग किया करते हैं हम। राम एक अच्छा फुटबॉल खिलाड़ी था। सेकंड है द काउ वर ग्रेजिंग इन द फील्ड। तो यहाँ काउज, यहाँ पे काउज है ना, तो गाय यानी बहुत सारी, तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे वर। इसका आंसर वर है, गाय खेत में चर रही थी। थर्ड है माई टॉयज वर टोकन। टॉयज, टॉयज यानी बहुत सारे टॉय, मेरे खिलौने टूट गए, यहाँ पे भी वर आएगा। हर फ्रॉक वाज टू लॉन्ग। फ्रॉक तो एक ही है, सिंगल है, उसकी फ्रॉक लंबी थी, तो यहाँ पे आएगा वॉज। फिफ्थ है द मार्केट वॉज क्लोज्ड। वाज, यहाँ पे भी वाज आएगा, बाजार बंद था। सिक्स्थ है द चिल्ड्रन वर हैप्पी। वर यानी बहुत सारे चिल्ड्रंस वर हैप्पी, बच्चे खुश थे। सॉरी यहाँ पे चिल्ड्रंस नहीं आएगा, चिल्ड्रन नहीं आएगा, क्योंकि चिल्ड्रन बच्चे होते हैं और चाइल्ड होता है बच्चा। बच्चे खुश थे। द फ्लावर्स वर केप्ट इन अ वास। फूल फूलदान में रखने चाहिए थे, तो यहाँ पे आएगा वर, फ्लावर्स। आगे जाएगा लुक एट द पिक्चर बिलो, कंप्लीट द फॉलोइंग। तो बच्चों आपने क्या करना है यहाँ पे, जैसे कि यस्टरडे आई लॉस्ट अ बुक, आई लुक्ड फॉर इट एवरीवेयर, की पिछले कल मेरी बुक खो गई थी, मैंने उसे हर जगह ढूंढा। आई लुक्ड बिहाइंड अ डोर। बिहाइंड, तो बच्चों इसका आंसर आएगा यहाँ पे, इसके नीचे आपने अंडरलाइन करना है बिहाइंड, यानी मैंने उसे दरवाजे के पीछे देखा। आई लुक्ड इनसाइड अ कपबोर्ड, मैंने उसे अलमारी के अंदर देखा, इसमें यहाँ पे इनसाइड आंसर है। आई लुक्ड अंडर अ बैग, मैंने उसे बैग के नीचे देखा, तो यहाँ पे आएगा अंडर। फिर है आई कुड नॉट फाइंड इट एवरीवेयर, मैंने उसे जो है हर जगह ढूंढा, नहीं ढूंढा। देन आई कॉल्ड आउट शेरू, शेरू माई डॉग कम रनिंग टू मी, शेरू दौड़ के आया मेरे पास। आई लुक्ड हिम टू लुक फॉर माई बुक, उसने मेरी बुक देखी, और ही पुल्ड आउट अनदर बुक, यहाँ पे आएगा अनदर आएगा बच्चों, यहाँ पे अनदर बुक फ्रॉम माई बैग, यानी कि वो उसके बैग से कोई दूसरी बुक जो है वहाँ से उठा ले आया। पुल होता है निकालना। तो बच्चों इसी के साथ नेहाज, अलार्म को, क्लॉक के क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे हो, वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।